चैनल। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो देन हाय, माय नेम इज़ मनीषा और मैं एक मेकअप आर्टिस्ट हूँ। मैं मेरे चैनल पे ब्यूटी, स्किन केयर और मेकअप रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूँ। सो इफ़ यू आर इंटरेस्टेड प्लीज़ टेक अ मोमेंट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल। आप मुझे मेरे सोशल मीडियाज पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज का जो वीडियो होने वाला है ये एक मेकअप वीडियो नहीं होगा, एज यू गाइस कैन ऑलरेडी टेल बिकॉज मेकअप वीडियोज में मैं मेकअप लेके ही बैठती हूँ। एनीवेज, आज का जो वीडियो होने वाला है ये होने वाला है आप फेशियल घर पे कैसे कर सकते हो, क्योंकि आज मैं फेशियल करने वाली हूँ वो भी घर पे। मैं 2 दिन के अंदर ट्रिप पे जाने वाली हूँ एक, एंड आई डोंट वांट टू स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी और उसके साथ साथ मेरे पास टाइम भी बहुत कम है। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं घर ही पे फेशियल करूँगी। और घर पे फेशियल करने के लिए जो किट मैं यूज़ करने वाली हूँ, so this is the kit and this is from Nature Essence and this one is the Diamond Brightening Facial Kit as you guys can see। उनके पास बहुत सारे अलग अलग different facial kit है। they also have gold, pearl, उसके साथ साथ फ्रूट है, पपाया है, so you can choose any one of them as per your liking। and this facial kits retails for 260 rupees only और एक पैक से आप 3 बार फेशियल कर सकते हो, which is absolutely amazing। it means 80 rupees per facial which is so good and affordable और मुझे ऐसा ही कुछ चाहिए था। so I'm going to use this one। this is the Brightening Diamond Facial और ये कुछ इस तरह से आता है। so इसके अंदर 4 स्टेप आते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड दिस इज द D10 थेरेपी जो कि हर एक फेशियल किट में आता है अलग से, विच इज़ एब्सोल्युटली ग्रेट। तो फेशियल करने से पहले यू हैव टू अप्लाई दिस D10 पैक एंड उससे आपका जो टैन वगैरह है वो रिमूव हो जाएगा। तो उसके बाद अगर आप फेशियल करोगे तो वो और भी अच्छे से आपको रिजल्ट समझ में आता है। सो आई एम गोइंग टू यूज दिस वन। मैंने बहुत ज़्यादा बकबक कर लिया, लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो एंड लेट्स डू फेशियल। ये है मेरा फेस बिफोर डूइंग द फेशियल एज यू गाइस कैन सी। सो फर्स्ट मैं यहाँ पे अप्लाई करने वाली हूँ D10 थेरेपी। इससे मेरे फेस का जो भी टैन वगैरह है वो निकल जाएगा। उसके बाद फेशियल करने से मेरा फेशियल और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा और भी ज़्यादा उसका रिज़ल्ट मुझे दिखेगा। सो मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ अच्छे से। उसके बाद मैं इसको 15 मिनट्स तक छोड़ दूँगी, अच्छे से ये ड्राई हो जाएगा। उसके बाद ही मैं इसको वॉश ऑफ भी कर सकते हो आप या फिर वाइप ऑफ भी कर सकते हो एज़ पर योर लाइकिंग एंड विश। इस फेशियल को करने के लिए जो भी सारे स्टेप है आपको फेशियल किट के बैक में दिख जाएंगे, तो आप वहाँ पे देख के फिर अपना जो फेशियल है उसको कर सकते हो आराम से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। D10 पैक को रिमूव करने के बाद आई एम यूजिंग दिस स्टेप 1। दिस इज़ अ क्लेंजर प्लस स्क्रबर। इसको मैं अपने फेस के ऊपर 5 मिनट तक स्क्रब करूँगी एंड देन मैं इसको वॉश कर लूँगी। नेक्स्ट स्टेप है मसाज क्रीम। ये आपकी फेस को नरिश करेगा और बहुत ही अच्छे से स्मूथ और भी क्लियर बनाएगा। सो इस मसाज क्रीम को आपको 15 मिनट्स तक अपने फेस के ऊपर मसाज करना है। और मैंने इसको तब तक मसाज किया जब तक ये मेरी स्किन के अंदर नहीं चला गया, अच्छे से ये ड्राई हो गया। उसके बाद मैंने इसके ऊपर नेक्स्ट जो स्टेप है फेस मास्क, उसको अप्लाई किया है डायरेक्टली विदाउट वॉशिंग इट ऑफ। फेस मास्क को वॉश करने के बाद लास्ट स्टेप मैं अप्लाई करूँगी। दिस इज़ मॉइस्चराइजिंग क्रीम और इसको अप्लाई करने के बाद आपका जो फेशियल है वो कंप्लीट होता है एंड दिस इज़ माय फाइनल रिज़ल्ट।
So this is my final result after doing the facial. I really hope you liked the video and the result itself. मुझे मेरा स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर लग रहा है पहले से. सो या दैट्स ऑल फॉर टुडेज़ वीडियो. आई रियली होप कि आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा. अगर आप ये वाला प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो. मैंने वहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर दिया है. यू कैन ऑल्सो फॉलो नेचर एसेंस यूट्यूब चैनल. उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है. So yeah, that's all for today's video. I'll see you guys in my next one. Till then, bye, take care. I love you guys so much.